तो आज मैं तुम लोग बताता हूँ भाई 3 ऐसे ट्रैक्टर जो टोचन के लिए बेस्ट हैं। बोले तो भाई पंजाब में बहुत ज्यादा फेमस है वो ट्रैक्टर। क्यों है फेमस? क्योंकि भाई वो जोर इतना करते हैं कि वो टोचन में सामने वाले ट्रैक्टर को कम्पीट कर ही देते। चलो शुरू करते हैं भाई। नंबर 3 पे आता है भाई महिंद्र अर्जुन 555 भाई ट्रिपल। नंबर 2 पे आता है भाई स्वराज का 855। ये भी उसी बंदे का है जिसको टोचन किंग के नाम से भी जाना जाता है। और नंबर फर्स्ट है भाई, लेकिन उससे पहले शिव जी के सच्चे भक्त है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में दिल से जय श्री महाकाल लिख दो। और हम लोग सनातनी तो है ही, जय श्री राम भी लिख दो। और भाई फर्स्ट है टोचन किंग जॉन डियर 5050 डी नीशु देसवाल भाई।